ऑलराइट फ्रेंड्स, सो इंस्टीट्यूट ने चाहे कैसे भी अपने को सीक्वेंस दिया है, आपको सिर्फ मेरा सीक्वेंस फॉलो करना है। मैं जो जैसा आपको बोल रहा हूँ उसी सीक्वेंस में आप जाइए, राइट। तो नाउ यू रिफर क्वेश्चन नंबर टू, दिस इज योर क्वेश्चन नंबर टू, पेज नंबर 5.23, क्वेश्चन नंबर टू पेज नंबर 5.23। XYZ Exilo Company Limited is considering two alternative financing plan, A है B है। A में 8 lakh equity shares हैं, preference shares हैं 4 lakh in B, 12% debenture है A के अंदर, 4 lakhs rupees at the rate of 12% interest। The indifference point between the plans are 4 lakh 80, corporate tax is 30%, calculated rate of dividend on preference shares। तो इनका इनडिफरेंस पॉइंट है बिटवीन द प्लान्स इज 4,80,000, कॉर्पोरेट टैक्स रेट इज 30%, कैलकुलेट द रेट ऑफ डिविडेंड ऑन प्रेफरेंस शेयर। सो यू प्रिपेयर जस्ट फॉर दिस, यू प्रिपेयर द स्टेटमेंट showing income, plan A and plan B, EBIT 4,80,000 less interest cost. What is your interest cost? 4 lakhs का 12% 48,000 earning before tax, 480 minus 48, 432, right? Then there is a tax rate, 30%, 430 ka 30%, 129,301, 480 का 30% 336 less प्रेफरेंस डिविडेंड। ये अपन को बैलेंसिंग फिगर निकालना है, डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ शेयर्स आपको क्या आएगा, ईपीएस। और अपना जो ईपीएस है वो दोनों के केस में क्या होना चाहिए, सेम। इट मींस 8,80,000, 8 lakhs डिवाइडेड बाई 10, 8 lakhs इक्विटी कैपिटल है डिवाइडेड बाई 10, 80,000, 8 लाख सिक्योरिटी शेयर्स हैं, कैपिटल है डिवाइडेड बाय 10 इज 80,000, ओके। सो 3,01,000 डिवाइडेड बाय 80,000 इज 3.7625, 32 इंटू 30% 129,600, this is, sorry, 129,600, 302,400 divided by 80,000,
All right, friends. It means 302,400 divided by 80,000 is 3.78. तो ये भी अपना 3.78 आना चाहिए. Okay. It means 3,02,400. Balancing figure will be preference dividend. 3,02,400 minus 3,33,600 will be. Indifference point means it is a point where both the options are having a same EPS. अपने पास नंबर ऑफ शेयर्स है, ईपीएस है, अपना ये आ जाएगा. यहां तक अपने पास था ही, ये बैलेंसिंग फिगर अपना क्या हो जाएगा, इज ए प्रेफरेंस डिविडेंड. सही है सर, बोलो. परफेक्टली क्लियर होना. Alright. 5.22 पे आप जरा देख लीजिए. और क्वेश्चन नंबर 1 5.22. आईना लिमिटेड इज कंसीडरिंग न्यू प्रोजेक्ट विच रिक्वायर कैपिटल इन्वेस्टमेंट ऑफ 9 crores. आईना लिमिटेड इज कंसीडरिंग न्यू प्रोजेक्ट विच रिक्वायर्स कैपिटल इन्वेस्टमेंट ऑफ 9 crores. Interest on term loan is 12% and the corporate tax rate is 30%. Calculate the point of indifference of the project considering the debt equity ratio insisted by financing agencies 2:1. Now we want total funds of, we want a total funds of 9 crores. This is 9 CR. There are two options. Option 1 and option 2. Aina Limited is considering a new project which requires a capital investment of 9 crores. Interest on term loan 12%. Corporate tax rate is 30%. Tax rate at the rate of 30%. Calculate the point of indifference for the project considering the debt equity ratio. One may 100% equity and one may equity and debt in the ratio of 2:1. 9 hai, 6 and 3. Right? Suppose 1 rupee ka per share. तो यहां पे अपने को 9 CR शेयर इश्यू करने पड़ेंगे, यहां पे अपने को 6 CR और इंटरेस्ट नो डेप्ट डेप्ट इक्विटी रेशियो 2:1 है ना. सेकंड ऑप्शन में आपका डेप्ट इक्विटी 2:1, 6 and 3. 6 का what is the interest rate? 12%. 6 into 12%. 0.72 divided by 1. 3 crores shares हम लोग issue करेंगे. See yes or no? एक बार पापा से repeat. 9 crores अपने को funds चाहिए. Option 1 100% equity, 9 crores, 1 rupee का 1 share, 9 crore. Option 2 9 debt equity 2:1, 6 3 12% interest and this is your equity. Tax rate is 30%. What is the indifference point? It is a point when there is a same EPS in both the options. Okay, it means statement showing income
ऑप्शन वन, ऑप्शन टू, ईबीआईटी लेस इंटरेस्ट अर्निंग बिफोर टैक्स, टैक्स अर्निंग आफ्टर टैक्स, नंबर ऑफ शेयर्स, ईपीएस, अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स, एक्स लेस इंटरेस्ट 0.72, एक्स एक्स माइनस, एक्स माइनस 0.72, टैक्स 30%, 0.3x, 0.3x, 0.72 into 0.3 is 0.216, 0.7x, 0.72 minus 0.216, 0.504.7x divided by number of shares 9 and 3. So statement showing in difference point, it is a point where both the options are having a same EPS. It means 0.7x divided by 9 equal to 0.7x minus 0.504 divided by 3. 3 ja 9, 0.7x equal to 2.1x minus 3 into 0.504, 1.512, 0.7x. So yes or no, friends? All right. It means two point ten minus 0.7 is minus 1.4x equal to minus 1.512. 1.512 divided by 1.08, x equal to 1.08, and the main benefit is you can verify your answer whether your answer is correct or not. One point zero eight minus 0.72 is 0.36. 1.08 का 30% टैक्स 0.324, 0.756, 0.36 into 30% 0.108. 0.252, 0.756 divided by 9, 0.084, 0.242 divided by 3, 0.084. Means this is your verification, not required for exam, but for your satisfaction. ये मेरा
1.08 मेरा आ गया x का वैल्यू, माइनस किया इंटरेस्ट, अर्निंग बिफोर टैक्स माइनस किया टैक्स, अर्निंग आफ्टर टैक्स डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ शेयर्स, सही है सुनो, परफेक्टली क्लियर होना बोलिए। सही है सुनो, ऑलराइट, समझ में आ रहे प्रॉपर, ओके। तो ये आपका क्या था, इन डिफरेंस पॉइंट वाला करके ना। अब आप आ जाइए, एक आपको अच्छा इलस्ट्रेशन कराता हूँ, इलस्ट्रेशन 13 पेज नंबर 5.17। ये क्लियर हुआ ना फ्रेंड्स आपको, ये इन डिफरेंस पॉइंट मीन्स इट इज अ पॉइंट वेयर बोथ द ऑप्शन आर हैविंग ए सेम ईपीएस। आपका दोनों ऑप्शन के अंदर जो ईपीएस है, जो भी आपका ईपीएस है, वो ईपीएस आपका क्या रहेगा, इज सेम। ईपीएस है, ईपीएस आपका क्या रहेगा बोलो, सेम। और यहां तक ही आपको एग्जाम में लिखना है, ये अगर आपको चाहिए तो ये मेरा क्या हो गया, इज ए वेरिफिकेशन पार्ट, कि मुझे पता चल गया मेरा जो आंसर है वो बराबर है या नहीं है, दिस इज ए वेरिफिकेशन टेबल। सही है सुनो, ऑलराइट। और एक क्वेश्चन आप जरा देखिए, अच्छा क्वेश्चन है, दिस इज योर इलस्ट्रेशन 13 एंड योर पेज नंबर 5.17, ओके। साजी स्टील लिमिटेड रिक्वायर्स 25 लाख, पहले गिवन करके लिख लेते हैं अपन, गिवन कितना फंड चाहिए, 25 लाख। दिस प्लांट इज एक्सपेक्टेड टू यील्ड अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस 5 लाख। इससे अपने को क्या होगा, अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स इज 5 लाख। While deciding about the financial plan, the company considered the objective is to maximize the earning per share. अपना objective क्या है, EPS high होना चाहिए per share. It has 3 alternative to finance the project by raising debt. अपने पास 3 plan है plan 1, Plan 2 and Plan 3. While deciding about the financial plan, the company considered the objective of the maximizing earning per share. It has 3 alternative to finance the project by raising debt 2,50,000. ये आपका डेप्ट, बाकी का इक्विटी, डेप्ट इक्विटी, डेप्ट इक्विटी बाय रेजिंग 2,50,000 टोटल 25 लाख, टोटल 25 लाख, टोटल 25 लाख, 2,50,000 और 10 लाख डेप्ट और 15 लाख डेप्ट एंड बैलेंस इन ईच केस बाय इश्यूइंग इक्विटी शेयर्स 22,50,000, 15 लाख, 10 लाख। The company share is currently selling 150, but is expected to decline to 125 in case of fund are borrowed in excess of 10 लाख। In excess of 10 लाख अगर issue करेंगे तो 125 में बिकेगा, अदरवाइज आपका एक शेयर कितने में बिक रहा है, 150। The fund can be borrowed at the rate of 10% up to the interest rate
एट द रेट ऑफ 10% इट मीन्स 25,000. 15% ओवर 250 अप टू 10 इट मीन्स इंटरेस्ट 10% अप टू 2,50,000 इज 25,000 प्लस 15% ऑन 7,50,000 इट मीन्स 7,50,000 का दिस कम्स टू 15% इज 112,500 प्लस 25,000 इज 137,500 डेप्ट. इंटरेस्ट 2,50,000 का 10% 25,000 750 का 15% 112,500 5,00,000 का 20% 1,00,000. It means 112.5 plus 1,00,000. 25,000 112,500 plus 1,00,000 is 237,500. Okay. 22,50,000 150 15,000 15,00,000 150 10,000 shares and 10,00,000 125 is 8,000 shares. ये आपको क्लियर हुआ कि बोलो. आई रिपीट. हम लोग इलस्ट्रेशन 13 कर रहे हैं. आई एम पेज नंबर 5.17 ईपीएस वाला पार्ट कर रहे हैं. साजी स्टील लिमिटेड रिक्वायर्स 25 लाख का फंड चाहिए. दिस प्लांट इज एक्सपेक्टेड टू यील्ड अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स अपना कितना रहेगा 5,00,000. While deciding about the financial plan, the company consider the objective is to maximize the earning per share. Decision कैसे लेंगे? यहाँ पे अपना EPS सबसे high रहेगा. It has three alternatives to finance the project. Plan 1, Plan 2 and Plan 3. The company considering the objective to maximize the earning per share. It has three alternative to finance the project by raising debt 2,50,000, 10,00,000 or 15,00,000. And the balance in each case by issuing equity shares. Baki ka equity shares. Means 25 mein se ye aapka debt ho gaya. Baki ka aapka equity ye debt ho gaya. Baki ka equity ye aapka debt ho gaya. बाकी का इज योर इक्विटी. द कंपनी शेयर्स इज करेंटली सेलिंग एट 150, बट इट इज एक्सपेक्टेड टू डिक्लाइन टू 125 इन केस ऑफ फंड आर बोरोड इन एक्सेस ऑफ 10,00,000. 150 10,00,000 से ऊपर गया तो 125. नंबर ऑफ शेयर्स 15,000, 10,000 इन दिस. The fund can be borrowed at the rate of 10% up to 250. Up to 250 तक आपको क्या मिलेगा? 10% interest. At 15% above 250, it means 750 पे आपको 15% हो जाएगा. और above 10,00,000 आपको ये हो जाएगा. सही है, सुनो. EPS निकाल दीजिए. ये सबसे important है. ये आपका जो part है, वो सबसे important है.
अब आप अपना ईपीएस निकाल लीजिए, वही इनकम स्टेटमेंट से। सही है सर, 5 लाख रुपीज माइनस इंटरेस्ट 25,000 माइनस इंटरेस्ट 137,500 माइनस इंटरेस्ट 237,500 ईबीटी आ जाएगा। माइनस टैक्स करो अर्निंग अवेलेबल टू इक्विटी शेयर होल्डर डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ शेयर्स आपका आ जाएगा। इट मीन्स दिस इज योर स्टेटमेंट शोइंग इनकम। बराबर प्लान वन प्लांस वन टू थ्री अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स क्या दे रखा है? ईबीआईटी 5 लाख रुपीज 5 लाख रुपीज 5 लाख रुपीज लेस इंटरेस्ट कॉस्ट 25,000 रिफर नोट नंबर वन। ये अपन दिखा सकते हैं एज ए नोट नंबर वन। Right, and then 137,500, 237,500. Earning before tax 5 lakhs minus 25 is 475. 5 lakh less 137,500 is 5 lakh less 237,500 is minus tax 50%. फोर सेवेंटी फाइव का 50% इज 237,500 362,500 का 50% 181,250 262,500 डिवाइडेड बाय 2 डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स दिस इज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स 15,000 10,000 8,000 and this will be your EPS 237,500 divided by 15,000 is 15.83 181,250 divided by 10,000 is 18.13 131,250 divided by 8,000 is 16.40. अपना बेस्ट रहेगा वो कौन सा है? ये सेकंड। सही है सुनो।
उसने क्या बोला है, हाईजेस्ट ईपीएस पे तो अपन को जाना है, हाईजेस्ट ईपीएस पे अपन को जाना है। अपना हाईजेस्ट ईपीएस क्या आ जाएगा इज 18.1। हाईजेस्ट ईपीएस हमारा क्या हो जाएगा इज 18.1। सही है सुना। ऑलराइट,